आप देख सकते हो ये जो नट है, ये नट नहीं खुल रहा था, लेकिन शमीर भाई ने उसको सक्सेस कर दिया। शमीर भाई क्या चीज़ ये? ये गाड़ी का कैरियर है, अपन इसका अल्ट्रेशन चालू करें, अल्ट्रेशन कर रहे हैं इसको। ये आप कैरियर देख देखो सकते हो, मैं आपको दिखाना चाहता अभी। ये पीछे का साइड गार्ड, ये इसको हूँ, लगा रहे अल्ट्रेशन हो गया है। जिस चीज़ का हमें इंतज़ार था वो चीज़ शमीर भाई ने पूरी मुकम्मल तौर से कर ली। ये हो चुकी है एकदम परफेक्ट। ये अपने अल्ट्रेशन किए। अच्छा।